ये लड़का अपने घर के बाहर खेल रहा होता है, तभी वहाँ कुरकुरे बेचने वाला आ जाता है। तो लड़का अपने सो रहे पापा के छाती पर बैठकर पैसा मांगने लगता है। तो नींद में उसके पापा उसको एक बड़ी जोर से झापड़ मार देते हैं। तो लड़का बड़ी दूर जाकर गिरता है और उसके पापा फिर से सो जाते हैं। तो लड़का अपने मटके से बहुत सारे पैसे लेकर कुरकुरे खरीदने चला जाता है। इतने सारे पैसे देखकर कुरकुरे वाला लड़के को बहुत सारे कुरकुरे दे देता है और कुरकुरे वाला वहाँ से चला जाता है। वो लड़का मजे से कुरकुरे खाने लगता है। तभी लड़के की मम्मी सोकर उठती है। तो उनकी नजर बहुत सारे पैसे पर पड़ती है। तो वह अपने पति को भी सोकर उठती है। तो बाहर आकर देखते हैं उनका लड़का कुरकुरे खा रहा होता है। लाइक एंड सब्सक्राइब।